प्रोफेशनल स्कूबा डाइवर फ्रॉगमैन, ये 4 बोतलें हैं, मैंने दोनों रस्सी के साथ बांध लिया है। मुझे पता चला है कि फ्लडेड एरिया के अंदर अभी तक भी लोग फंसे हुए हैं, सरफेस ज़्यादा तेज़ हो रहा है। तो आप 2 बोतलें यहाँ से बांधें, 2 यहाँ से बांधें, रस्सी बांध लें और यहाँ से कंधे के अंदर यहाँ से और यहाँ से यहाँ पे बोतलें रखें अपनी और आराम से इन बोतलों के ऊपर वजन डालेंगे तो आप आराम से तैरेंगे। ये देखें, ये देखें, हाथ और पाँव मेरे नज़र आ रहे हैं आपको। आप अगर आप इस तरह 10 किलोमीटर कहेंगे तो बंदा आराम से, जो नॉन स्विमर है वो भी आराम से जा सकता है। अगर आप किनारे के पास जाना चाहते हैं तो हल्का हल्का हाथ भी चलाना शुरू कर दें, ऐसे किनारे के पास। ये इसमें कोई ख़ास स्टाइल नहीं है, हल्का हल्का हाथ चलाएं, पाँव भी चलाएं। ये देखो, पाँव भी मैं चलाना शुरू हो गया हूँ तो मैं ये देखो जा रहा हूँ।